इसको ऐसे, इसमें थोड़ा हमने लिक्विड डाला हुआ है, इसको ऐसे लगाया, ऐसे लगाया, ऐसे करके लगाया, ऐसे करके इसको पंच कर दिया। ठीक है, इसको आराम से ऐसे निकाल लिया। आप देख सकते हो बिल्कुल भी लीक नहीं कर रहा है। थोड़ा सा पानी था वो तो पक रहा है इसमें, पहले पानी भरते वक्त डल गया था। ठीक है, अब इसमें हम गैस फिल करेंगे। मैं भी आपके सामने इसको यहाँ रख देता हूँ। ठीक है, मैं गैस ऑन कर देता हूँ। ठीक है, मेरे पास ब्लैक प्रेस है नीचे। ठीक है, ऐसे लगाया। ठीक है, यहाँ इसको ऐसे रखा, ऐसे अब सामने इसको मैं चला के दिखाऊंगा। ठीक है, आप देख सकते हो, मैं आपको इसके सामने चला के दिखाऊंगा। ये इसमें हमने ऑक्सीजन डाला है। आप बोल रहे थे कि कंटिन्यू कैसे चलेगा, तो कंटिन्यू चलेगा, ऐसे देखिए। ठीक है सर, ये ऑक्सीजन गैस है। इसमें हम गैस का नाइट्रोजन डालेंगे, थोड़ा सा वॉइस आएगा, इसका प्रेशर भी तेज़ होगा। ठीक है, अगर हम कोई अदर गैस डालेंगे तो ये आवाज़ वाली स्प्रे भी करेगा। अब तो सर सिंगल कंप्लेंट नहीं आई है इसकी कोई भी ना। आप देखते हो सर, कंटिन्यू चल रहा है। आप बोलते प्रेस करके रेगुलर चलेगा, चलेगा। ठीक है सर, आपके सामने। ठीक है, और कुछ पूछना हो तो सर आप पूछ लेना। थैंक यू।